देखिए यहाँ पे, और हाइड्रोजन गैस से पॉप साउंड के साथ क्या होगा भाई, इसमें डालते हैं लोग तरुण HCl, ठीक है ना, हमने क्या किया HCl, ठीक है, तो HCl, ठीक है, और जैसे मैं किसी का टुकड़ा डालेंगे तो कौन सी गैस मुक्त होगी, हाइड्रोजन गैस मुक्त होगी, और हाइड्रोजन गैस हल्की होती है तो कहाँ होगी, और फिर इसको जलाएंगे, बर्न करेंगे भाई, तो हाइड्रोजन गैस क्या होगी, पॉप साउंड, ठीक है, थोड़ा आगे चलिए बेटा, थोड़ा और छोटा ना छोटा करना आधा ठीक है ना, देखिए यहाँ पे, और हाइड्रोजन गैस से पॉप साउंड के साथ क्या होगा भाई,